आपके लिए आज ऐसा चैनल लेकर आया हूँ। आपकी YouTube चैनल पर जो आप वीडियो डालते हो उसमें जो आप साउंड डालते हो, साउंड डालने के समय कभी भी आपके वीडियो पर कभी कभी आपके कॉपीराइट आ जाते हैं। इसलिए आज एक ऐसा चैनल लेकर आया हूँ। आपकी वीडियो पर साउंड डालते समय एक भी कॉपीराइट नहीं आएगा। मैं आपको एक बार मेरा स्टूडियो ओपन करके दिखाता हूँ। मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो कॉपीराइट क्लेम आया है। मैं एक साउंड डाला था, इसलिए मैं आपको ऐसा एक यूनिक चैनल बताऊंगा। उससे आप साउंड डाउनलोड करें तो आपकी एक भी कॉपीराइट नहीं आएगा। आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। अब मैं उस चैनल के बारे में आपको बताऊंगा, इसलिए आप YouTube को ओपन कर सर्च में जाकर आप क्या NCS ब्लॉग सर्च करना, फिर ऐसा आएगा। आप लोग ये एक बार देख सकते हो। यहाँ पे क्या लिखा है, नो कॉपीराइट साउंड। इसका आप लोग देख सकते हो ये 1 के वीडियो से, और इसका सब्सक्राइबर 2.1 मिलियन सब्सक्राइबर है। इसलिए आप जब भी आप वीडियो अपने वीडियो में डालते हो, इस चैनल से आप लोग वीडियो मतलब साउंड डाउनलोड करके आप लोग अपने वीडियो में दे सकते हो। और आपके चैनल में कभी भी कॉपीराइट नहीं आएगा। सुन लो इसका वीडियो। ऊपर आपको दिखा रहा है। देख सकते हो सब लोग नो कॉपीराइट है। ऐसा आपको इस वीडियो का आपको अच्छी लगे तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी आप प्रेस कर देना। इसलिए यह तक ही था मेरा वीडियो। आप लोग